जी, ये पदरी गेम रिज़र्व, ये शिकारगाह है जी। यहाँ पे ये जगह है, यहाँ से एंट्री हुई है हमारी, और ये सामने इसका पॉइंट है। बड़ी ज़बरदस्त जगह है जी, ये देखने वाली है। ये पॉइंट्स ये पदरी हंटर्स लॉन्च, शिकारियों के लिए ये लॉन्च बनाया गया। ये देखिए कितनी ज़बरदस्त जगह है जी बैठने की।